अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, क्या हाल है? उम्मीद करता हूँ कि खैरियत से होंगे। तो आज हमारे पास गाड़ी है सेंट्रो। तो सेंट्रो का आज हम स्टीयरिंग पावर करेंगे और आपको इसमें बताएंगे कि कैसे कैसे स्टीयरिंग पावर इंस्टॉल होता है, कंप्यूटर के कनेक्शन भी। और उसके बाद ये जो सादा राड है इसकी असम्बली आवाज़ कर रही है, इसका पावर भी आवाज़ कर रहा था। तो कस्टमर ने सोचा कि इस पर तो बहुत ख़र्चा आ जाएगा, तो मैंने उन्हें मशवरा दिया कि भाई आप इसको पावर करवा लें और आपका ख़र्चा भी कम होगा, क्योंकि इसकी असम्बली और पावर दोनों ही महंगे हैं। तो इसलिए उन्होंने कहा नहीं भाई, फिर आप इसका स्टीयरिंग जो है ना पावर कर दें। तो इंशाल्लाह हम इसका स्टीयरिंग पावर करेंगे। स्टीयरिंग जब पावर स्टीयरिंग मोटर इंस्टॉल करेंगे चले बैग खोलना ना कहो। तो साथ साथ हम काम करेंगे और साथ ही वीडियो बन रही है आप लोगों के लिए। ये जो पुराने वाला स्टीयरिंग है ना, ये सादा स्टीयरिंग है राड। तो हम इसको बाहर निकालेंगे। चलो बाहर निकाल लो। ये हमारा मुकम्मल राड स्टीयरिंग बाहर आ गया। तो ये जगह हमारी खाली है और इंशाल्लाह जैनवन काबले और ब्राकेट भी जैनवन जगह पे इसकी फ़िटिंग होगी, कोई आल्ट्रेशन नहीं करनी पड़ेगी हमें। तो अब हम पावर स्टीयरिंग मोटर इंस्टॉल करते हैं। तो जी सर, ये है पावर स्टीयरिंग मोटर। ये पावर स्टीयरिंग मोटर तो अब हम इंस्टॉल करेंगे। ये हमारी पावर मोटर इंस्टॉल हो रही है। तो दोस्तों, हमने मोटर इंस्टॉल कर दी है पावर स्टीयरिंग की। तो अब इसकी वायरिंग डायग्राम आपके साथ शेयर करते हैं। ये दो मोटी तारें होती है ना, जो ये एक ब्लैक वायर, ये ग्राउंड है, इधर थैम्बर लगा हुआ है 12 नंबर का। मोटी वायर हमने इधर ज्वाइंट कर दी है। और ये ब्लैक रेड दारी, ये हमारा डायरेक्ट करंट है। तो बची हमारी बकाया 4 बारीक तारें। ये हमारी बारीक 4 तारें बची। इसमें ब्लैक तार और वाइट तारी, चाबी स्विच का करंट, इधर हमने फ्यूज़ भी लगा दिया इसका। तो बकाया इसके साथ ये 2 नंबर पिन है, वो जामनी कलर की है। वो हमारा जो मीटर होता है ना,
मीटर में एक सेंसर लगा होता है जो स्पीड मीटर वाला सेंसर बोलते हैं। उसमें 7 नंबर इधर फ्यूज़ वाली गेज की तरफ ग्रिप लगी होती है उसकी, तो उसमें 7 नंबर पिन रेड ब्लैक तारी, इसमें कलर जो होता है ना, मीटर बाहर निकालेंगे तो जो तार इधर हमने ज्वाइन करनी है, ये फ्यूल गेज की ग्रिप की तरफ जो ग्रिप होती है ना, उसमें 7 नंबर पिन 7 नंबर तार, और उसमें उसका कलर है रेड ब्लैक धारी। ये हमारी दूसरी तार होगी और ये हमारी है तीसरी तार। ये ब्राउन है, मट्टी कलर भी बोलते हैं, ये ब्राउन भी बोलते हैं इसको। ये इधर लगी होती है, इधर जब हम क्लीन इधर साइड पे करेंगे ना, तो हमारा साथ ही सेंटर में इधर कंप्यूटर लगा होता है। इसमें एक तार होती है सब्ज़ और एक वाइट, चाहे आप वाइट को लगा दें चाहे सब्ज़ को लगा दें। ये पल्स होते हैं, जो पल्स कंप्यूटर निकालता है स्टार्ट होने के बाद, ये वायर एक इधर ज्वाइंट हो जाती है। तो ये एक तार जो होती है ये EPS की होती है, लाइट की। अगर चाहें तो लगा दें, चाहें तो इसको फारग ही छोड़ दें, कोई मसला नहीं है। ये EPS लाइट की होती है। तो हमारी वायरिंग डायग्राम हमारा मुकम्मल हुआ। कमाओ हाँ अब कमाई कमाओ, सलब लगाओ। अब चेक करें ओके। तो हम वीडियो बड़ी मेहनत से बनाते हैं, तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और वीडियो को एंड तक देखा करें। तो लाइक ज़रूर किया करें वीडियो को। तो इस लाइक करने से हमारी जो हौसला अफजाई है वो बढ़ जाती है। तो दुआओं में याद रखना। इमरान इलेक्ट्रीशियन, आइवर और फोर्ट आवाज़।